भैया क्वालिटी देखो, शानदार, बहुत शानदार। हाज भैया कितने बोल रहे हैं? रेट का जो कॉल करके बताया कि आगे चलता हूँ भाई लोग। ये अपने बार्डर वाले भाई आ गए। बार्डर वाले भाई क्या हाल है? बढ़िया भाई, और सुनाइए आप? बस अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह करम है साहब। क्वालिटी दिखा देता हूँ कबूतरों की। हाँ हाँ, अंदर इधर से दिखा दूँ। इधर दुकान लग रही है ना, कोई दिक्कत नहीं। अरे कोई दिक्कत नहीं, आ जाओ। नहीं जाएगा। देखो भाई क्वालिटी देखो, बहुत शानदार। ये टोटल बार्डर वाले हैं भाई, इनका काम ही बार्डर वाले कबूतरों का। ठीक है, जिस किसी को लगे भाई फ़ोन लगाना। भाई नंबर दे रहा है, भाई नंबर 7566 540931। और आपके वीडियो देखते हुए आएगा तो मान सम्मान बिल्कुल रख लिया जाएगा। आपके वीडियो का देखते कम कर देंगे पैसे। आपका कोई नाम? वीडियो। मेरा नाम शाहिद। कहाँ आना पड़ेगा? 24 कबूतर खाना। नाम भी कबूतर खाने से। नाम भी कबूतर खाने। अब मैं आगे चलता हूँ मेरे भाई। इधर जो मामला है वो है कुछ इस तरीके का। वहाँ से चलते हैं। चाचा बेटे हैं, दोस्त है अपना बचपन का। कौन कौन से कबूतर है? कितने कितने के कबूतर है? किस रास्ते कितने हिसाब से? 150 रुपये। ठीक है। अब ये देखो आगे दिखाएं अपन तो ये मिक्स ब्रीड में थोड़े कबूतर हैं, खरगोश के बच्चे हैं। और इधर बिल्ला है। चाचा बिल्ला कितने का? 2500 रुपये का। 2500 रुपये का बिल्ला है ना। और इसको लेने के लिए कहाँ आना पड़ेगा? यही हाट में नहीं, घर से ले सकते हैं? नहीं, हाट में आना पड़ेगा। ठीक है। और ये खरगोश का बच्चा 300 रुपये का। आगे चले अपन तो इधर बटेर है भैया। अब 10 रुपये मोड़ के ठीक लगाएगा। बहुत अच्छी जो है कि क्वांटिटी में बटेर है। कौन काटेगा? कोई भी काट लेगा साहब, आसान है। बड़े भैया तंदूर जैसे निकाल। बटेर क्या भाव है? बड़े भैया बटेर क्या भाव है? 50 इधर। 100 रुपये की एक। कटिंग के 50। अब आगे चले अपन तो हाजी साहब के पिंजरे पे आ चुके हैं। क्वालिटी आप जानते ही हैं हाजी साहब की। इसकी आँख देखो भाई, आँख दूध है, दूध। क्या कबूतर है माशाल्लाह। लाहौरी शेराजी है। और लखे भी हैं ओवरऑल। हाजी साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? हाजी साहब भाव क्या क्या आएंगे लखे शेराजी के? लक्का 3000 रुपये जोड़, शेराजी 3000 रुपये जोड़। लक्का 3000 रुपये जोड़, शेराजी 3000 रुपये जोड़। और उड़ान वाले कबूतरों का अलग अलग भाव है। बाकी सब टोटल मिलेंगे A1 क्वालिटी, मतलब जिसको कहते हैं ना कि असली घी मिलेगा, ओरिजिनल। मोबाइल नंबर आपका डाल दूंगा मैं। आगे अपन चले भाई मेरे तो ये भाई है अपने मिक्स ब्रीड में लाए हैं। दो इनके निकाल दो। क्या भाई सब मिक्स ब्रीड में है ना? क्या भाव चल रहे हैं अभी? 150, 200, 150, 200, 250 है ना। किसी को घर से लेना हो तो कहाँ आना पड़ेगा? चंदन नगर। मोबाइल नंबर 8224004514। देखो भाई ये सब कबूतर भी है। ओवरऑल व्यू दे चुका हूँ और बात कर सकते हैं किसी को इकट्ठे लेना हो। आगे अपन चलते हैं भाई मेरे। तो मच्छी की दुकान इधर लग चुकी है। एक नंबर रहू आ चुका है बाजार में, ताज़ा ताज़ा रहू। भाई साहब अब आगे भाई साहब तू तो ऐसे ही बता दे क्या लाया तू? भाई एक देसी मुर्गी लाया हूँ, एक मुर्गा लाया हूँ। बढ़िया बढ़िया, बस। अब देखो भाई मैं लेट वीडियो बनाने के कारण वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं बन पाई है, नहीं तो वीडियो बनती है कम से कम आधे घंटे की। तो मैं कोशिश करूँगा अगली बार बड़ी से बड़ी वीडियो बनाने की। अगले हफ्ते तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। जय हिंद।